अरे अरे बॉल बॉल रुक जा रुक जा। निकल ही नहीं रही तो। अरे अगर गाड़ी चल गई तो ये बच्चा मर जाएगा, मुझे इस बच्चे को बचाना होगा। अरे गाड़ी वाले भाई रुक जा रुक जा रुक जा। अरे भाई गाड़ी मत चला, तेरी गाड़ी के आगे एक छोटा सा बच्चा है। अबे हट साले कुत्ते, भाग जा यहाँ से। दिमाग खराब कर दिया मेरा। अबे बच्चे भाग यहाँ से, साला अभी मर जाता तू। अंकल ने मेरे को मारा। अरे बेटा मत रो। अबे साले कुत्ते हट जा। चल चिंटू बेटा हम चलते हैं यहाँ से। अरे ये क्या, सभी लोग मुझे क्यों मारते हैं? मैंने तो कुछ नहीं किया था। अगर मैंने कुछ नहीं किया था तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।